अगर आप भी बिल्ली की हर जगह स्क्रैचिंग की आदत से परेशान हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। आप जानते ही हैं, जब बिल्ली किसी चीज को स्क्रैच करती है तो अक्सर उस चीज का सत्यानाश हो जाता है और इसकी सबसे बड़ी वजह उनके नुकीले नाखून होते हैं। इसी समस्या का हल आजकल कुछ स्मार्ट मालिकों ने निकाल लिया है। वे अपनी बिल्लियों को नेल कैप्स पहना रहे हैं। नेल कैप्स पहनने के बाद बिल्लियां आदत से मजबूर होकर स्क्रैच करने की पूरी कोशिश तो करती हैं, लेकिन बेचारी चाहकर भी स्क्रैच नहीं कर पाती। इससे ना सोफे का नुकसान होता है और ना ही पर्दे बर्बाद होते हैं। अगर आपकी बिल्ली भी घर की चीजों का बुरा हाल कर देती है तो यह छोटी सी ट्रिक आपके बहुत काम आ सकती है। इसका पेटे प्राइस जानने के लिए कमेंट में प्राइस लिखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।